नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। घरेलू इलाज देखिए, 100% सटीक इलाज देखिए मेरी वीडियो। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार आज आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूं। अपने YouTube चैनल के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूं आयुर्वेदिक उपचार, घरेलू उपाय आपके घर से ही। आज मैं आपको सटीक उपाय बताऊंगा जिनको खांसी की समस्या है, जैसे कि अब सर्दी आ रही है और या कोई ठंड में है जैसे, तो खांसी हो जाती है, जुकाम आता है, फिर उसके बाद खांसी हो जाती है क्योंकि बलगम जो होता है छाती में जम जाता है और खांसी इतनी होती है कि किन्हीं को पुरानी खांसी होती है, किसी को बलगमी खांसी होती है और किसी को सूखी खांसी होती है। और ये जो मैं आपको उपाय बता रहा हूं ये सभी खांसी के लिए है, चाहे किसी भी प्रकार की खांसी हो, आपको ये उपाय करना चाहिए और आप बिल्कुल ठीक होंगे। और इसको आप कंटिन्यू करें, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और जब भी आपको खांसी होए इसका उपयोग करें उपाय का। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अनार। आपको लेना है अनार, उसके जो छिलके होते हैं उसके टुकड़े कर लीजिए, पीस लीजिए, माहिम ड्रायर करके पेस्ट सा बना लीजिए और उसमें आप डालिए सेंधा नमक और उसमें आप पानी डालिए थोड़ा और गोली बना लें। मान लीजिए एक अनार के छिलके हैं, इतना बड़ा अनार है, उसमें कम से कम आप सेंधा नमक 5 ग्राम डालें और पानी डाल के मोटी मोटी गोली बना लें। एक गोली सुबह, एक गोली दोपहर, एक गोली शाम को। अगर छोटी छोटी बना रहे हैं तो 2-2 गोली ले लो। अगर आप काफी बड़ी मोटी गोली बना ली है आपने तो एक बार सुबह, दोपहर, शाम। अगर आपने काफी मोटी गोली बनाई है तो एक एक गोली 3 बार लेनी है आपको और चूसना है आपको। इससे आपकी खांसी बिल्कुल ठीक होगी। और दूसरा उपाय है, जैसे कि छिलके होते हैं, बच्चों को खांसी हो जाती है, छोटे बच्चे, छिलके जो होते हैं, छिलके उनको आप दे दें, चूस लें तो खांसी ठीक होगी। या पानी में डाल के भिगो दें छिलकों को और उसको छान लें, थोड़ा भीगे रहें छिलके और वो पानी आप बच्चों को पिलाएं, खांसी ठीक होगी। तीसरा उपाय इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूं, जैसे कि दूध में आप अनार के छिलके जो होते हैं उनको धोकर छिलकों को और दूध में डाल दें और चीनी डालें, उबाल लें उन छिलकों को और आप बड़ों को या बच्चों को जिनको भी खांसी है आप दे सकते हैं। दूध को सुबह, शाम, दोपहर में भी एक एक कप पी लो और आपकी जो खांसी है ये बिल्कुल ठीक होगी। चाहे पुरानी खांसी हो, बलगमी खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, ये बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आप स्वस्थ हो जाएंगे। इसी के साथ मैं आज्ञा चाहूंगा। नमस्कार। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय कुमार। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा। देखिए मेरे आयुर्वेदिक उपाय, घरेलू उपाय, सटीक उपाय आपके लिए दोस्तों।